मैं कब कहता हूँ जग मेरी दुर्धर गतिके अनकूल बने। मैं कब कहता हूँ जीवन मरू नंदन कानन का फूल बने। मैंने आहुती बनकर देखा। सचदानन्द, हीरानन्द, वातस्यायन, अग्येजी की ये कविता केवल एक साहित्यक रचना नहीं है। ये उनके अपने जीवन का दर्शन भी है। जीवन में जै पराजय दोनूं का समान स्थान है। ये हमारे जीवन के अवरोध, विशमताएं, बाधाएं और ठोकरे ही हैं जो हमारे जीवन में प्रखरता लाती है। हमें चुनोतियों से समक्ष कराती हैं और एक नई शक्ति का उर्जा का संचार हमारे भीतर कर देती है। संसार क्या है। संपूर्ण संसार एक यग्य की वेदी जैसा ही है। जिसमें हम सब मिलकर प्रतिपल अपने कर्मों की आहुतियां डाल रहे हैं। और जो अगनी प्रज्वलित हो रही है वही हमें निरंतर आगे ही आगे बढ़ने की प्रेरणा दे रही है। स्वाहा स्वाहा का शब्द गुंजा रहा है। वो कहते हैं मैं कब कहता हूँ जग मेरी दुर्धर गति के अनकूल बने। मैं कब कहता हूँ जीवन मर नंदन कानन का फूल बने। काटा कठोर है तीखा है उसमें उसकी मर्यादा है। मैं कब कहता हूँ वह घटकर प्रांतर का उच्छा फूल बने। इश्वर के जितनी भी कृतियां हैं इस संसार में उन सब की अपनी एक मर्यादा है वो जैसे है उनके वैसा होने में ही उनकी सफलता है वो नहीं चाहते कि उनके गति के अनुसार संसार चले उनहीं के लिए वो विशिष्ट है हो सकता है वो सब के अपनाने योगे न हो संसार को तो जैसे चलना है वो वैसे चलेगा लेकिन मेरा ढंग, मेरी मर्यादा, मेरे कर्मों के अनरूप है मैंने कभी नहीं चाहा कि मेरे जीवन का ये मरुस्थल ये कश्टूं से भरा कर्मस्थल एक सुन्दर बगीचे में नंदन कानन में खिले हुए एक सुन्दर पुष्प के समान हो क्यों न वो काटा हो करजिये, काटा कठोर होता है काटा तीखा होता है, नुकिला होता है, कश्ट कारक्त साबित होता है और क्यूंकि वो काटा है तो उसकी ये कठोरता उसका ये नुकिला पन ही उसके स्वभाव को सार्थकता देता है वरना वो काटा क्यूं होता वो भी क्यूंना फूल हो जाता फूल में सौन्दर्य है लेकिन अग्ययों से तुछ कह रहे हैं क्योंकि फूल के भी अपनी सीमित ख्यमताएं हैं यहां पर मैं कहना चाहूंगी कि मैं फूल को भी तुच्छ क्यूं कहूं ना फूल तुच्च है, ना काटा तुच्छ है दोनों की अपनी अपनी अलग मर्यादा है अलग स्थान है, अलग उपयोगिता है जो फूल कर सकता है वो काटा नहीं और जो काटा कर सकता है वो कदापी फूल के लिए संभव नहीं आगे कहते हैं अग्ये जी मैं कब कहता हूं मुझे युद्ध में कही न तीखी चोट मिले मैं कब कहता हूं प्यार करूं तो मुझे प्राप्ति की ओठ मिले मैं कब कहता हूं विजय करूं मेरा उचा प्रासाद बने या पात्र जगत की श्रद्धा की मेरी धुंदली सी आत्मने जीवन पल पल पर एक संग्राम है हर पल निरनायक है जय और पराजय का जो पलक जपकते ही न जाने कहां से आ जाता है और फिर न जाने कहां चला जाता है लेकिन हर उस क्षण में विजय और पराजय दोनों साथ साथ चल रहे होते हैं ऐसा नहीं चाहते वो कि कभी उन्हें पराजय का सामना ना करना पड़ी लेकिन ऐसा अवश्य विश्वास है उनके हिदय में कि हर पराजय को जय बनाना उन्हीं के हाथ है प्रेम और प्राप्ति के बारे में कहते हैं अग्ये अगली पंक्ति में कि प्रेम का अर्थ प्राप्ति नहीं है प्रेम का अर्थ किसी पर आधिपत्य नहीं है प्रेम तो अपने आप में स्वतंत्र है आपके प्रेम पर आपका अधिकार है जो चलते रहना चाहिए इसमें प्राप्ति की उम्मीद भला क्यों की जाए प्राप्ति किसी वस्तु की अव्यक्ति की नहीं होती प्राप्ति तो मात्र भाव है कोई अभिलाशा नहीं है उन्हें कि वो विजई हों बड़े-बड़े प्रासाद महल विजई स्तम्भ बनाए ऐसे ऐसे श्रेष्ट कारे करें कि संसार उनपर गर्व करें वे केवल और केवल अपने करतव पर अपने अस्तित्व पर विश्वास रखते हैं और सदैव से ऐसे ही बनाई रखना चाहते हैं अक्सर आपने सुना होगा लोगों को कहते हुए कि कुछ ऐसा कर जाओ कि अपने पद्चिन छोड़ जाओ इस संसार में लेकिन अग्ये जी तो ये भी विलाशा नहीं रख रहे हैं अपने आपसे नहीं चाहते वो कि वो श्रद्धा का पात्र बने ये संसार उने भगवान माने पूझे उनकी प्रतिमा अपने घर में लगाए चौराहों पे सडकों पे सजाए पत मेरा रहे प्रशस्त सदा क्यूं विकल करे यह चाह मुझे नेत्रित्व न मेरा छिन जाए क्यूं इसकी हो परवाह मुझे मैं प्रस्तुत हूँ चाहे मेरी मिट्टी जनपद की धूल बने फिर उसी धूल का कणकण भी मेरा गतिरोधक शूल बने ऐसी कोई कामना नहीं है उनके हृदय में कि वो सदैव, निरंकुष, निरंतर जीवन के पत पर बढ़ती रहे नेत्रित्व करे लोगों का नेता बने अभिनेता बने और यदि नियती के लिखी अनुसार वो नेता बन भी जाए नेत्रित्व पाभी जाएं तो कोई अभिलाशा नहीं कि अपने उस नेत्रित्व को बचाई रखने के लिए वो कुछ और जूठे सच्चे उपक्रम करें तो कोई अभिलाशा नहीं है उनकी आगे उस नेत्रित्व को बचाई रखने की जो मिला नियती के बल पर नियती ही उसे बचाएगी यदि उसे बचना हुआ तो कोई भी ऐसा तुच्च सांसारिक मोह उन्हें उनकी कर्तवय पत्थ से डिगा नहीं सकता वो तो स्वयम को प्रस्तुत कर रहे हैं इस संसार के लिए अपने कर्म पत्थ पर आगे बढ़ते हुए कहते हैं वो कि यदि में बिखर कर आम रास्ते की मिट्टी क्यों न बन जाओ तो भी मुझे उसे कोई आतराज नहीं मुझे स्वीकार होगा जनपद की धूल बनना और मेरी देह की उस मिट्टी का एक-एक कण भी उठकर मेरे ही खिलाफ खड़ा हो जाए मेरी ही राह रोकने को तयार हो जाए मेरे ही रास्ते का काटा बन जाए तो सम्भव है और मुझे कोई इनकार नहीं इस चुनोती से स्वीकार है मुझे वो हर प्रतिरोध जो शायद कभी मेरा अपना ही स्वरूप रहा हो जो शायद कभी मेरा अपना ही अभिन अंग रहा हो मेरा मित्र मेरा संबंधी मेरा प्यारा रहा हो अपने जीवन का रस देकर जिसको यतनों से पाला है क्या वे केवल अवसाद मलिन जरते आंसू की माला है वे रोगी होंगे प्रेम जिन्हें सम्मोहन कारी हाला है मैंने विदग्धो जान लिया अंतिम रहस्य पहचान लिया मैंने आहुत बन कर देखा यह प्रेम यग्य की जौना है आगे की पंक्तियों में अग्ये जी कहते हैं कि मैंने बड़े उलास से बड़ी उमंग से बड़ी खुशी से अपने जीवन का रस देकर अपने जीवन को पाल पोश कर सावधानी पूर्वक खुशहाल बनाया है बहुत यतनों से पाला है मैंने उसे और जिस प्रकार के जीवन की वो बात कर रहे हैं वो सरल नहीं है वो एक ऐसा जीवन है जब मनुश्य अपने विशय विकारों को वश में कर लेता है इंद्री जीत हो जाता है उसके भीतर दबा हुआ अहंकार स्वाभिमान बन जाता है उसके अंदर छिपाप परमात्मा आकुल हो पड़ता है उसके बाहर आने को ऐसे व्यक्ती का जीवन भला कैसे दुख या शोक में डूब सकता है कैसे उसके जीवन को एक व्यतित व्यक्ती के आंसुओं की धारा के समान कहा जा सकता है वो तो खुद एक उमंग की लहर है वो तो एक ऐसी उच्छिंखल धार है जो अपनी उमंग में अपने आसपास की धाराओं को भी साथ बहाए लिये जाना चाहती है अईसा जीवन्भला चिंता ग्रश्ट कैसे हो सकता है कैसे संसार का कोई भी अवसाद उसे मलिन कर सकता है यदि कोई अवसाद कर भी जाए कभी आँसु झ्हर भी जाएं तो वो उसके अंतहकरण की शुद्धि के लिए हैं। वो लोग जो प्रेम को केवल एक अनुभव की वस्तु समझते हैं। केवल रसा स्वाधन की वस्तु समझते हैं। केवल उसे भौत एक सुख का कारण और उसकी प्राप्ति का संकेत समझते हैं। वो लोग वो तो सबसे बड़े रोगी हैं, जिन लोगों के लिए प्रेम, सुध बुध, खो देने वाले नशीली शराब के समान है, ऐसी प्रेम की हाला तो प्राण हीन कर देती है मनिश्य को, जीवित नहीं कहा जा सकता उन्हें, आपके अपने अंदर का प्रेम ही आपको किस दूसरे के प्रत्य प्रेम की अनभूति कराता है, यदि भीतर नहीं, तो बाहर भी कहीं नहीं है प्रेम, वो कहते हैं कि मैंने खुद अपने आपको प्रेम में जला कर देख लिया है, और मुझे प्रेम का सार, उसका अंतिम तत्व ज्यात हो गया है, अपने आपको यग्य क कि आहुती के रूप में जब मैंने उस प्रेम कुंड में प्रवाहित किया तब मुझे पता चला कि प्रेम तो यग्य की पवित्र कल्यानकारी ज्वाला है जिसकी उश्मा चल देती है समग्र विश्व को प्रेम में लिप्त करने मैं कहता हूं मैं बढ़ता हूं नभ की चोटी पर चढ़ता हूं कुछला जाकर भी धूली सा आंधी सा और उमडता हूं मेरा जीवन ललकार बने असफलता की असिधार बने इस निर्मम रण में पगपग का रुकना ही मेरा वार बने भव सारा तुझको स्वाहा सब कुछ तपकर अंगार बने तेरी पुकार सा दुर निवार मेरा यह नीरव प्यार बने नर्भय होकर आकाश की उचाई पर चड़कर उद्गोश करना चाहते हैं अग्ये यदि मेरी आवाज को कोई मेरे इरादे को धूल की तरह कुछलना चाहे तो मैं आनी का रूप धारण कर लेता हूं वही पद्धूली हूँ मैं जिसे निरंतर कुछला जाता है और ये भी आभास है मुझे अपेक्षा भी है कि वो कभी भी मेरे खिलाफ काटा बनकर खड़ी हो सकती है लेकिन कुछले जाने पर भी उस विरोध के उपरांत भी ये विश्वास कायम है मुझे मैं कि मैं आधी बनकर एक बार फिर उमड सकता हूं और अपने जीवन को ललकार बना सकता हूं एक और केवल एक इच्छा व्यक्त करते हैं अग्ये जी कि मेरा जीवन एक उद्गोश बन जाए सबके लिए एक ललकार बन जाए ऐसे लोगों के लिए जो सोचुके हैं जो अपने कर्म से विमुक हैं उनको जगाने का काम करें मेरी असफलताए मुझे निराश्टा करें बलकि तलवार की धार के समान लोट कर मेरे सामने आएं जिससे कि मैं फिर एक बार उनका मुकाबला कर सकूँ मैं उद्यमी बनूँ पुनाचेश्टा करूँ फिर पराक्रम करूँ और यदि मैं इस जीवन के संग्राम में एक शन भी रुखूँ तो यह रुखना मेरे उपर प्रहार बनकर तूट पड़े पहले उन्होंने एक बार कहा था कि मैं नहीं चाहता कि मैं कभी रुखूँ लेकिन यहां वो कह रहे हैं कि यदि निया तिवश मेरा कभी रुखना भी हो जाए तो मेरा ये रुखना ही मुझ पर पलटवार कर मुझ पर प्रहार कर तूट पड़े और मुझे आगे की ओर धक केलता रहें भाव सारा तुझको है स्वाहा पूरा भाव और facemi विश्व पूरा प्रहमान्ड पूरी सॳिष्ठी क्या है इस कर्वपत में उनके साहयक मांत्र है अपने जीवन की आहुति में वह अपने कर्म डाल रहे हैं इस पूरे विश्व की वह सहायक शक्तियां जो उ कर्मों के साथ सब अर्पित कर दिया है उन्होंने अपने इस जीवन को इस विश्वास के साथ कि सब कुछ पवित्र अगनी में तपकर दोश रहित होकर अंगार बनकर दमकने लगता है और उनके भी जितने भी दोश हैं जो भी नकारात्मक प्रवृत्यां हैं जो भी कुंड में प्रवाहित होंगे और पुना उनके भीतर लोटेंगे सकारात्मक उर्जा बनकर जैसे सोना चांदी तपकर दमकने लगते हैं एक अद्भुत आभासे जैसे कोईला तपकर बन जाता है हीरा तो कुछ और नहीं केवल प्रेम ही प्रेम हो मेरे हिर्दय में इस कभी न रोका जा सके जैसे कि तरे आदेश को कभी रोका नहीं जा सकता तेरी पुकार सा दुर निवार मेरा यह नीरव प्यार बने नीरव प्यार शांत प्यार उनके हिर्दय की गहराईयों के बीच बसा हुआ वो प्यार जिसका वो दिखावा नहीं करते लेकिन उनके कर्म में जहलकता है वो प्यार, उनके आचरण में जहलकता है वो प्यार, जैसे वो प्यार विधाता की देन है, जिसका कोई निवारन नहीं है, जिसका कोई हल नहीं है, जिसको समाप्त नहीं किया जा सकता, जिसे टाला नहीं जा सकता, जिसे मारा नहीं जा सकता, जिसे काटा नहीं बनकर कभी चुनोती बनकर अन्मोल है ये कविता और अन्मोल है इसका एक एक शब्द तो एक बार फिर विखेरते हैं इनमोती से चमकते हुए दमकते हुए शब्दों की आभाग्द मैं कब कहता हुँ जग मेरी दुर्धर गति के अन्मोल बने मैं कब कहता हुँ जीवन मरु नंदन कानन का फूल बने काटा कठोर है तीखा है उसमें उसकी मर्यादा है मैं कब कहता हुँ वह घटकर प्रांतर का ओछा फूल बने मैं कब कहता हूँ मुझे युद्ध में कही नतीखी चोट मिले मैं कब कहता हूँ प्यार करूँ तो मुझे प्राफ्ति की ओट मिले मैं कब कहता हूँ विजय करूँ मेरा उचा प्रासाद बने या पात्र जगत की श्रद्धा की मेरी धुन्दली सी यार पत्व मेरा रहे प्रशस्त सदा, क्यूं विकल करे यह चाह मुझे, नेत्रित्व न मेरा छिन जाए, क्यूं इसकी हो परवाह मुझे, मैं प्रस्तुत हूँ, चाहे मेरी मिट्टी जनपद की धूल बने, फिर उस धूली का कण कण भी मेरा गतिरोधक शूल बने अपने जीवन का रस देकर जिसको यतनों से पाला है, क्या वह केवल अवसाद रहित जरते आंसू की माला है वे रोगी होंगे प्रेम जिन्हें अनभव रसका कट प्याला है, वे मुर्दे होंगे प्रेम जिन्हें सम्मोहन कारी खाला है मैंने विदद्ध हो जान लिया, अंतिम रहस्य पहचान लिया, मैंने आहुति बन कर देखा यह प्रेम यग्य की ज्वाला है मैं कहता हूँ, मैं बढ़ता हूँ, नभ की चोटी पर चढ़ता हूँ पुचला जाकर भी धूली सा, आंधी सा और उमढता हूँ मेरा जीवन ललकार बने, असफलता ही असिधार बने इस निर्मम रण में पगपग का, रुक ना ही मेरा वार बने भाव सारा तुझको है स्वाहा, सब कुछ तपकर अंगार बने तेरी पुकार सा दुर निवार, मेरा यह नीरव प्यार बने तेरी पुकार सा दुर निवार, मेरा यह नीरव प्यार बने जै भारत, जै अगे